Participants, welcome to VARNAN Learning Group. We have already started with the Ugc-Net CSIR Life Science classes and we are getting a very good response. Thank you, friends. Now we are also starting with Ugc-Net Commerce classes. So if you are aiming to clear Net in Commerce, you will get here one-stop study material. So this is what VARNAN Learning is giving you. If you are aiming for Ugc-Net Commerce December 2019 examination, we have all you need to clear this examination in one go. We will be providing you updated summary notes of each topic with MCQs. We will be providing you topic-wise previous year papers of NET set with detailed explanation. Computer-based test series is here. And we are not only focusing on the subject paper, we are also focusing on paper 1. Video courses of each and every topic which are coming soon, and we are also giving the personal guidance and counseling in PhD joining if anyone need. At VARNAN, we have the faculties which are all NET JRF qualified and all are research fellows from the premier institutes. So you can get a personal guidance and counseling from us. Then today I am starting my lecture with a detailed analysis of 26 June 2019 NET Commerce question paper. After this, I will be giving you the subject-wide detailed explanation of each and every questions also. So keep watching our videos and keep learning and stay motivated. So here I am starting with detailed analysis of topics asked in UGC-NET June 2019. So I have done the subject-wise analysis, कौन से subject में से कितने questions पूछे गए थे and ये questions किस topic में से आए थे, so that you can get a glimpse, you can get a overview how the paper was and कहाँ कौन-कौन से topic से questions आए थे. Then the first subject is business environment and international business. यहाँ से जो questions आए थे वो 9 questions थे and they are from One World One Road. ये current affairs का question था. Then SDR, World Bank Group, Headquarters of International Organization, Mode of Entry in International Business, then Consumer Protection से question पूछा गया था. Total 9 questions इसमें से आए थे. हम ये सारे topics को हम detail में आपको further videos में explain करेंगे, plus जो 9 questions पूछे गए थे उनका भी detail explanation देंगे, अब plus हम questions भी बताएंगे कि कौन कौन से questions पूछे गए थे. Then फाइनेंशियल मैनेजमेंट, फाइनेंशियल मैनेजमेंट में से 11 क्वेश्चंस आए थे. ये 11 क्वेश्चंस हमारे कॉस्ट ऑफ इक्विटी, कैपिटल बजटिंग, कैपिटल स्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट, फाइनेंशियल एंड डिविडेंड डिसीजन, लिवरेज, कैश मैनेजमेंट, इन्वेंट्री मैनेजमेंट एंड कॉस्ट ऑफ इरिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर्स, एनआईए अप्रोच, करेंसी स्वैप, सीएपीएम एंड ईएफक्यू का कैलकुलेशन पूछा गया था एंड मिलर रोल मॉडल से एक क्वेश्चन आया था. हम अगेन सारे टॉपिक्स डिस्कस करेंगे इसमें से भी एंड प्लस इन टॉपिक से और जो एमसीक्यूज बन सकते हैं हम वो भी आपको प्रोवाइड करेंगे. एंड फर्दर है बिजनेस मैनेजमेंट एंड एचआरएम. बिजनेस मैनेजमेंट एंड एचआरएम से पूछे गए थे 10 क्वेश्चंस. ये क्वेश्चंस थे हमारे मोटिवेशन टॉपिक से, एटीट्यूड टॉपिक से, एथिक्स टॉपिक से, ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर टॉपिक से, जॉब इवेल्युएशन, परफॉर्मेंस अप्रेजल, ऑर्गेनाइजेशन कल्चर एंड फ्यूल्स के प्रिंसिपल से 10 क्वेश्चंस थे. देन इकोनॉमिक्स में से हमारे 11 क्वेश्चंस आए थे एंड दीज क्वेश्चंस वर फ्रॉम ऑब्जेक्टिव्स ऑफ इकोनॉमिक थ्योरीज, प्लास्टिसिटी ऑफ डिमांड, लॉ ऑफ डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी, कॉस्ट कर्व्स, प्राइसिंग स्ट्रेटजीज एंड प्राइस डिस्क्रिमिनेशन. इन सब में से इकोनॉमिक्स में से 11 क्वेश्चंस थे. देन मार्केटिंग में से हमारे 10 क्वेश्चंस आए थे. ये क्वेश्चंस थे चैनल्स पूछे गए थे, मार्केटिंग चैनल्स, ऑनलाइन मार्केटिंग पूछा गया था, रिलेशनशिप मार्केटिंग पूछा गया था, कंज्यूमर बिहेवियर से क्वेश्चन था, शॉपिंग गुड्स से क्वेश्चन था, देन मार्केटिंग वर्सेस सेलिंग से एक क्वेश्चन था. देन अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग में से 8 क्वेश्चंस आए थे. इन कंपैरेटिव टू ऑल सब्जेक्ट्स हम देखेंगे तो मार्केटिंग, अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग में से कम क्वेश्चन आए थे, दैट इज 8 क्वेश्चंस आए थे. इसमें से जो क्वेश्चंस आए थे वो इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से क्वेश्चन था, शेयर कैपिटल से क्वेश्चन था, शेयर कैपिटल से जो क्वेश्चन आया था वो यूजेस ऑफ सिक्योरिटीज प्रीमियम में से क्वेश्चन था. देन मटेरियल कॉस्ट से क्वेश्चन था, वेरिएंस से क्वेश्चन था, राइट ऑफ ऑडिटर से क्वेश्चन था, देन स्टेप्स इन एबीसी कॉस्टिंग से क्वेश्चन था, कैपिटल रिडेम्पशन रिजर्व से क्वेश्चन था. टोटल 8 क्वेश्चंस हमारे अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग से थे. देन स्टेट से हमारे जो क्वेश्चन थे स्टैटिस्टिक्स से 10 क्वेश्चंस थे.
ये क्वेश्चंस थे कोरिलेशन स्टेप्स इन रिसर्च से, प्रोबेबिलिटी से डाइस क्वेश्चन पूछा गया था, मीन कैलकुलेशन पूछी गई थी, मेजर्स ऑफ स्क्यूनेस से क्वेश्चन था, पैरामेट्रिक टेस्ट से क्वेश्चन था, ये जो एफ टेस्ट एंड टी टेस्ट, देन नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट से क्वेश्चन था। देन है लीगल एस्पेक्ट्स ऑफ बिजनेस, जो कि एक नया सब्जेक्ट ऐड हुआ है यूजीसी नेट कॉमर्स में। इसमें से 9 क्वेश्चंस थे, स्कोप ऑफ कंपटीशन एक्ट पूछा था, आरटीआई इंफॉर्मेशन पूछा था, टाइप्स ऑफ नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट पूछे थे, देन प्रोडक्ट्स से क्वेश्चन था, देन जीएसटी एम्बिट से में से टॉपिक से एक क्वेश्चन था, देन मैच द फॉलोइंग इन टर्म्स एंड लॉस था, देन स्टेप्स इन कॉन्ट्रैक्ट से एक क्वेश्चन था, डिफरेंस बिटवीन एग्रीमेंट एंड कॉन्ट्रैक्ट से एक क्वेश्चन था। टोटल 9 क्वेश्चन हमारे इस सब्जेक्ट से भी आए थे। देन बैंकिंग एंड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से हमारे 12 क्वेश्चन आए थे। ये 12 क्वेश्चंस थे हमारे आरबीआई रोल अंडर फेमा से एक क्वेश्चन था, एमएसएस से क्वेश्चन था, हेज फंड से क्वेश्चन था, क्रेडिट रेटिंग से क्वेश्चन था, आईआरडीए से क्वेश्चन था, सिडबी से क्वेश्चन था, देन डिजिटल बैंकिंग से क्वेश्चन था। टोटल 12 क्वेश्चंस हमारे बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से आए थे। देन इनकम टैक्स से हमारे जो क्वेश्चन आए थे वो 10 क्वेश्चन थे। ये क्वेश्चन थे हमारे टैक्स प्लानिंग से, सेक्शन 54 से, आईटीआर फॉर्म से जिसमें सुगम पूछा था, देन कैलकुलेशन और जीए भी आया था, देन डिडक्शन एग्जेम्पशंस एज मैच द फॉलोइंग पूछा गया था, देन सेक्शन 37 सबसेक्शन 1 से एक क्वेश्चन था। तो टोटल क्वेश्चंस हमारे 10 क्वेश्चंस हमारे इनकम टैक्स से थे। तो ये जो था एक मैंने डिटेल एनालिसिस किया था कि कौन से सब्जेक्ट में से कितने क्वेश्चंस आए थे, एंड जो जितने भी टॉपिक्स मेरे को एट अ क्विक ग्लैम्स में समझ में आए कि ये टॉपिक्स यहाँ से आए हैं, वो मैंने आपको प्रोवाइड भी कराए हैं, और मैं इन सारे टॉपिक्स को आपको डिटेल एक्सप्लेनेशन भी देंगे हम लोग। एंड ये जितने भी क्वेश्चंस हैं सब्जेक्ट वाइज हम वो भी डिस्कस करेंगे विथ डिटेल एक्सप्लेनेशन। सो हम सब्जेक्ट वाइज यहाँ पे हम जो जितने भी टॉपिक्स हम डिस्कस करेंगे वो सब्जेक्ट वाइज डिस्कस करेंगे, क्वेश्चंस हम सब्जेक्ट वाइज डिस्कस करेंगे। तो आज मैं स्टार्ट कर रही हूँ विद इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स क्वेश्चन आस्क्ड इन जून 2019 कॉमर्स पेपर। इकोनॉमिक्स में से जो क्वेश्चन पूछा गया था वो एक क्वेश्चन था, एक्सेस कैपेसिटी इज नॉट नोटिस्ड इन विच ऑफ द फॉलोइंग मार्केट कंडीशन। अब कौन सी मार्केट कंडीशन में एक्सेस कैपेसिटी को हम नोटिस नहीं करते हैं? तो जनरली एक्सेस कैपेसिटी मोनोपोली में नोटिस होती है, मोनोपोलिस्टिक में नोटिस होती है, एनोलिगोपोली में नोटिस होती है, बट परफेक्ट कॉम्पिटिशन में नहीं होती है। According to NTA also, perfect competition is a right option. But ये कैसे आया? चलिए हम इसको पहले देखते हैं, excess capacity होता क्या है? Excess capacity means that demand for a product is less than the amount that the firm potentially can supply in the market. इस excess capacity हम firm को तभी होता है जब फर्म का पोटेंशियल ज़्यादा है बट वो प्रोड्यूस कम करता है। दैट मीन्स एक्सेस कैपेसिटी इक्वल्स टू पोटेंशियल आउटपुट माइनस एक्चुअल आउटपुट। एक्चुअली द फर्म पोटेंशियल इज मच मोर देन व्हाट फर्म इज एक्चुअली प्रोड्यूसिंग। सो पोटेंशियल आउटपुट माइनस एक्चुअल आउटपुट इज एक्सेस कैपेसिटी। सपोज एक फर्म है, उसका पोटेंशियल है कि वो उसके पास बहुत सारे एम्प्लॉयज हैं। सो पोटेंशियली सारे एम्प्लॉयज अगर काम करें तो दे कैन गेट अ गुड आउटपुट, बट इम्प्लॉयज काम नहीं कर रहे हैं, कुछ ही इम्प्लॉयज काम करते हैं एंड दे गेट अ वेरी लेस आउटपुट। सो दैट इज द कंडीशन वेयर एक्सेस कैपेसिटी इज पोटेंशियल आउटपुट माइनस एक्चुअल आउटपुट। व्हेन अ फर्म इज प्रोड्यूसिंग एट अ लोअर स्केल ऑफ आउटपुट दैन इट हैज बीन डिजाइंड फॉर, इट क्रिएट्स एक्सेस कैपेसिटी। अब एक्सेस कैपेसिटी हमारी कौन से मार्केट कंडीशन में नहीं पाया जाता है? वो है परफेक्ट कॉम्पिटिशन। बिकॉज परफेक्ट कॉम्पिटिशन में जो डिमांड कर्व होता है वो परफेक्टली इलास्टिक होता है। That's why there is no excess capacity. In the case of perfect competition, demand curve is perfectly elastic. That is a horizontal straight line, or we can say the demand curve is parallel to O axis. And in the terms of symbol, elasticity is ED is equals to infinity. So, जहाँ पर भी demand curve, जिस भी firm का perfectly elastic होगा, वो वहाँ पे excess capacity नहीं notice किया जाता है। तो ये जो है परफेक्ट कंपटीशन में ही जो डिमांड कर्व होता है वो हमारा परफेक्टली इलास्टिक होता है। सो आई होप यू अंडरस्टैंड। थैंक यू क्लास। आई वुड बी कमिंग बैक विद सम मोर क्वेश्चंस फ्रॉम इकोनॉमिक्स।